मेरा नाम है आंसू और आंसू जी को भूख लगी है। चलो गिरा दिया मार के, अब पीछे पीछे चलता हूँ इसके। अरे रुक जा यार, मैं तो पूरा थक गया यार। मालकिन भी पता नहीं कहाँ गई है। ओ चलो आ गई मालकिन, आ गई। चलो चलो चलो, ऊपर ही बैठ गया हूँ। अरे मालकिन आराम से, मैं गिर जाऊंगा। अरे अरे आराम से, अरे आराम से। अरे मैं बैठा हूँ, मत खाना, खाना मत, खाना मत, बचाओ। नो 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 नो। भैया हम हरदम की तरह फिर मैडम की पेट में आ गए। अब यहाँ से हम बाहर कैसे निकले? लो नीचे को जाता हूँ आराम आराम से।